अगर आप सब्सक्राइब्ड हो तो बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे मेरी वीडियो आपको एग्जैक्ट उसी वक्त मिल जाएगी जब मैं उसे अपलोड करता हूँ। यूनिवर्स के बारे में जितनी भी जानकारी है वो काफ़ी कम है। दुनिया के कई देशों के साइंटिस्ट यूनिवर्स की मिस्ट्रीज को जानने में लगे हैं। हालांकि साइंटिस्ट को इसमें बहुत कामयाबी भी मिली है। एलियंस और दूसरे ग्रहों पर जीवन की संभावना पर भी लगातार खोज जारी है। मैं हूँ मिस्ट्री एक्सप्लोरर और आज हम स्पेस में सुनी गई एक अजीब आवाज के बारे में बात करेंगे। सो लेट्स एक्सप्लोर द हमिंग साउंड ऑफ यूनिवर्स। फिल्मों में अक्सर देखा जाता है कि स्पेस से कुछ रेडियो सिग्नल्स मिलते हैं। भले ही ये बातें काल्पनिक है, लेकिन हाल ही में साइंटिस्ट को यूनिवर्स से कुछ ऐसी आवाजें सुनाई दी है जो की साउंड में बजती है। हालांकि ये कोई साउंड नहीं हो सकती, क्योंकि स्पेस में साउंड प्रोड्यूस होने का कोई मीडियम ही नहीं है। देखो, जैसे हमारे अर्थ पर साउंड का मीडियम एयर है, बट स्पेस में तो एयर ही नहीं है, तो साउंड कैसे जनरेट हो सकता है? बट ये सिग्नल ग्रेविटेशनल वेव्स के कारण पैदा हो सकते हैं। इस साउंड का पता नॉर्थ अमेरिका के नैनो हर्ट्ज ऑब्जर्वेटरी ऑफ ग्रेविटेशनल वेव्स द्वारा लगाया गया है और इसका अध्ययन एस्ट्रोफिजिकल जर्नल लेटर्स में प्रकाशित किया गया है। बता दूं कि नैनोग्रह पल्सर के संकेतों का अध्ययन कर रहा है, जिसे आमतौर पर यूनिवर्स के टाइम के रूप में संदर्भित किया जाता है। ये डाटा कलेक्ट करने के लिए रेडियो वेव्स का उत्सर्जन करता है, जो ग्रेविटेशनल वेव्स के इफेक्ट्स के सिग्नल से होता है। इस रिसर्च के मेन रिसर्चर जोसेफ सिनोन ने कहा, डाटा के आधार पर इस आवाज के मजबूत सिग्नल्स मिले हैं। उन्होंने बताया कि ये सिग्नल्स पूरे ऑब्जर्वेशन के दौरान मिला है, इसीलिए ये दावा करने के लिए कि ये कहाँ से पैदा हुई और स्टडी करनी चाहिए। हालांकि हम अभी तक ये नहीं पता लगा सके कि ये सिग्नल रियल में ग्रेविटेशनल वेव्स से पैदा हुए हैं। उसके लिए हमें और अधिक डाटा की ज़रूरत होगी। इससे पहले नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन नासा के साइंटिस्ट ने सन के आवाज़ को रिकॉर्ड किया था। नासा ने खुद ट्वीट कर ये इन्फॉर्मेशन दी थी। नासा ने ये ट्वीट जुलाई 2018 में किया था। साथ ही नासा ने कहा था कि सूरज शांत नहीं है।